जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ सब बड़े खैरियत से होंगे। ये आज हमारे पास आई है शेवरलेट मलिबू 2018। ये गाड़ी स्टार्ट नहीं है, तो हमने डायग्नोज़ किया। डायग्नोज़ करके हमने रिज़ल्ट निकाला, तो स्कैनर लगाया, स्कैनर में कोई कोड नहीं आ रहा था। फिर हमने चेक किया, कॉइल का करंट चेक किया, करंट प्रॉपर आ रहा था। फिर हमने इंजेक्टर निकाले, इसके इंजेक्टर GDI इंजेक्टर हैं। हमने इंजेक्टर बाहर निकाल कर चेक किए, स्प्रे कर रहे कि नहीं कर रहे, इंजेक्टर स्प्रे कर रहे थे। फिर हमने इसका टाइमिंग के लिए चेक करने के लिए टैपर कवर खोला, तो हमें मालूम हुआ इसका तो वैक्यूम बूस्टर लगा होता है, वैक्यूम बूस्टर जाम हो गया। वैक्यूम बूस्टर इसका जाम हुआ, इसका वैक्यूम बूस्टर जाम हो गया। वैक्यूम बूस्टर जाम हुआ, उसने अंदर से ये सब उसका कवर वगैरह सब केम का तोड़ दिया, और केम का ये नोट भी गिर गया। इसका सारा केम की सेंसर की टाइमिंग आउट है, देखते हैं अंदर से पीस टूटे हुए पड़े हुए हैं। तो फिर हमने अब उसको नया वैक्यूम पम्प ऑर्डर किया। वैक्यूम पम्प लगाते हैं, बस आ रहा है हमारा वैक्यूम पम्प लगाते हैं, फिर आगे चलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं गाड़ी स्टार्ट होगी इंशाल्लाह। ये ले जी, अब हमारा वैक्यूम पम्प आ गया, बूस्टर आ गया हमारा। बहुत इंतज़ार के बाद ही हमारा बूस्टर आ गया। ठीक है, ये बहुत महंगा था, यूज़ में मंगवाया। और ये हमारा तो पुराना जो जाम हो गया, जिसकी वजह से केम भी डैमेज हुई, और ये भी, ये देखिए, ये टूट गया सारा। अब इसको लगाते हैं। ठीक है, इसकी सील भी चेंज नहीं मंगवाई है, सील भी चेंज करते हैं, मैं दिखाता हूँ। ये जी अब फिटिंग कर ली है, तो चेक करते हैं स्टार्ट करके। ये जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी बड़ी ज़बरदस्त किस्म से स्टार्ट है, कोई मिसिंग नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ठीक है। बंद करके देखते हैं दोबारा स्टार्ट होती है कि नहीं। जी बंद करके चलो मारे दोबारा। ये माशाल्लाह बेहतरीन हो गया। ये जी गाड़ी हमारी क्लियर है। अब हम करते हैं इसकी फिटिंग, तो चला कर चेक करें। स्टार्टिंग का ही मसला तो है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, फिर भी एहतियातन हम चला कर चेक करें। ओके गाइस, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।